इंदौर के MY हॉस्पिटल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में हॉस्पिटल से अजीबोगरीब आवाज आ रही है, लेकिन ये आवाज कहां से आ रही है? फिलहाल इन आवाजों को लेकर हॉस्पिटल में दहशत का माहौल है, तो वहीं हॉस्पिटल मैनेजमेंट इस मुद्दे पर अपने अलग तर्क दे रहा है। एक काम करो, आप लोग आप जाओ मेन ओटी में, देखते हो कोई बैठा है तो मेन ओटी की तरफ अरे ये जोर जोर से आ रही है। आई 2 बार आई नहीं आ रही भैया मेरी बात सुनो। क्या भैया मेरी बात सुनो। हाँ मेन ओटी की आवाज़ आप मेरी बात तो सुनो। क्या भाई साहब, ये तो मेन ओटी के पास में सामने MY अस्पताल में सुनाई दे रही है अजीबो गरीब आवाज। मोबाइल में रिकॉर्ड हुई डरावनी आवाज। तलघर से आती है महिला की चीख। आखिर क्या है रहस्यमय आवाज का राज? आ रही है। एक काम करो, आप लोग आप जाओ मेन ओटी में, देखते हो कोई बैठा है तो मेन ओटी की तरफ। तस्वीरों में दिख रहा ये सीन कोई हॉरर फिल्म का नहीं, बल्कि इंदौर के MY अस्पताल का है। वैसे तो यहाँ लोगों में बीमारी की दहशत कम करने का कारगर इलाज होता है, लेकिन बीते 3 दिनों से एक रहस्यमय आवाज से यहाँ दहशत का माहौल है। स्टाफ और नर्स सहित कई मरीज को तलघर के अंदर किसी महिला की चीखने की आवाज सुनाई दे रही है। इस चीख को सुन MY में सनसनी फैल गई है और लोग दहशत में हैं। दूर से आ रही है। एक काम करो, आप लोग आप जाओ मेन ओटी में, देखते हो कोई बैठा है तो मेन ओटी की तरफ। अरे ये जोर जोर से आ रही है। ये जोर जोर से आ रही है। आई 2 बार आई आधे लोग मान रहे, आधे लोग नहीं मान रहे। नहीं आ रही भैया मेरी बात सुनो। क्या भैया मेरी बात सुनो। जो मेन ओटी की आवाज़ चल रही है, मेन ओटी। आप मेरी बात तो सुनो। क्या भाई साहब, इधर आए। ये तो मेन ओटी के पास में सामने जो लेटरिन बाथरूम है, जो ओटी से दरवाजा इसका बंद है, इसका तलघर से चढ़ा हुआ है। TT वार्ड भी चेक करो। इसे लेकर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये आवाज तलघर के उस हिस्से की ओर से आ रही है जहां पहले पोस्टमार्टम रूम हुआ करता था। वहीं अब ये डरावनी चीखें मोबाइल में कैद हो गई हैं, जो कि सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही हैं। हालांकि MP न्यूज इस बात की पुष्टि नहीं करता कि आवाज किसी भूत या प्रेत आत्मा की है, और ना ही अंधविश्वास को बढ़ावा देता है। हालांकि बढ़ती दहशत के चलते डॉक्टर्स ने जांच भी की। अस्पताल सूत्रों का कहना है कि हड्डी रोग विभाग में एक मरीज ड्रेसिंग के दौरान कराहता है। यह उसी की आवाज है। ब्यूरो रिपोर्ट MP न्यूज इंदौर।